رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحكيم والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الناس لكم تبع وإن رجالا يأتونكم من أقطار الأرض يتفقهون في الدين فإذا أتوكم فاستوصوا بهم خيرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم ومكرم اللہ کے علماء کرام اور عزیز طلبہ، آپ حضرات کے سامنے کلام پاک کی تلاوت کی تلاوت کی اللہ پاک اس میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک جماعت مسلمانوں میں ایسی ہونی چاہیے، فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفہ لیتفقہوا فی الدین، تاکہ وہ قرآن کریم کا فہم، دین کا فہم حاصل کر، وَيُنذِرُ قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ، اور جب علم حاصل کرنے کے بعد اپنی قوم تک پہنچے تو لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنذِرُ قَوْمَهُمْ، یہ خطاب فی الدین اس کو اپنی قوم کو انذار اور ڈرانے والی احوال اور صفات کے ساتھ متصف کرے گی، اور یہ اپنی قوم کو جا کر ڈرائیں گے، اور امید ہے لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ، ان لوگوں کو یہ انذار کے لیے، دعوت کرنے کے لیے گئے جن لوگوں کو اللہ کا پیغام پہنچا رہے ہیں، امید ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو سن کر اللہ پاک کے وعد و وعید پر یقین کر کے وعید سے ڈرنے والے ہو. یہ تو قرآن کریم کی آیت میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا. جو روایت آپ حضرات کے سامنے پڑھی اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ان الناس لکم تبع، صحابہ کرام کو خطاب ہو رہا ہے کہ لوگ آپ کے بعد آپ کے تابع ہوں گے. لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں، لوگ آپ کا احترام اور احترام کریں گے اور آپ کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں گے، یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کے حامل ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال، آپ کے اقوال، آپ کے ذوق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن اس کے یہ تابع ہے، اور جو اس کے نقش قدم پر چل رہے ہیں اس کے ان الناس لکم تبع، اسی محبت رسول کی بنیاد پر لوگ تمہارے نقش قدم پر چلیں گے، تمہارے پاس آئیں گے علم کو حاصل کرنے کے لیے. پیدا کرو جب یہ تم لوگوں کے پاس آ جائے، بس توسو نہیں خریدا تو ان کے سلسلے میں، ان طالب علوم نبوت کے سلسلے میں جب یہ تمہارے پاس گرفتار عرض زمین کے مختلف علاقوں، مختلف حصوں، مختلف ملکوں سے آئیں گے، بس توسو نہیں خریدا تو ان کے متعلق مجھ سے خیر کی وصیت کا ہو، یعنی ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. جس علم کے حصول کے لیے وہ آئے ہیں، دوسری روایت میں فرمایا مرحبا بهم، ان کا استقبال کرو، اور جب یہ آئے تو ان کے متعلق خیر کی وصیت نبی کے ساتھ ہو، یعنی ان کے ساتھ مجھ سے سلوک کرو. یہ روایت میں ہمارے مدارس اسلامیہ میں چلتی ہے، سال شروع ہوتا ہے، طلب عزیز آتے ہیں اور حضرات اساتذہ کرام اور انتظامیہ ان کے کھانے پینے، رہنے سہنے اور اس کے ساتھ ان کی تعلیم و تعلم، ان کی افراد تعلیم و تربیت وغیرہ کا پورا انتظام، مقاصد بعثت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں، ان مقاصد اربعہ پر محنت کرتے ہوئے تلاوت کتاب بھی ہوتی ہے، تعلیم کتاب بھی ہوتی ہے،
तजकिया भी होता है, जो आलिमुल हिकमा अहादीस मुबारक और अखलाकियात की तालीम भी होती। इस मुनासबत से आज आप हजरात की मस्जिद में हाजिरी हुई मदारिस इस्लामिया में चार बुनियादी सुकून चार अरकान हो गए। सबसे पहले बच्चे का वाली, फिर उसके बाद तालिब इल्म है, फिर इंतजामिया है, और फिर उसके बाद सबसे ज्यादा जिस वक्त में तालिब इल्म रहता है वो हजरात असातिज़े किराम। वाली यहाँ मौजूद नहीं है, इसलिए उनसे मुझे कोई गुफ्तगू उनके मुताबिक नहीं अर्ज कर। अल्लाह के असातिज़े किराम और इंतजाम उमूर के हजरात मौजूद है, लेकिन मेरा खिताब मेरी गुफ्तगू का मौजू सामने जैसे कोई अर्जी तलबा। आपको तालिब इल्म कहा गया, तालिब इल्म की तारीफ क्या? हजरत मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तालिब इल्म मदरसे में दाखिला ले लिया, किताबें ले ली, दरगाह में हाजिरी हो रही है, ये एक जाहिरी रस्मी चीज है। तालिब इल्म किसको कहते हैं? हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं 24 घंटे उसके जहन में किसी न किसी मसले के सिलसिले में सवाल जवाब कुछ इश्नदी है तो इस सिलसिले का उसका दिमाग चलता है, उसको कहा जाता है तालिब इल्म। मतलूब इल्म और है और तालिब इल्म और। इसलिए जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दीन को लेकर आए, आपके जामिया का नाम भी जामिया अबू हुरैरा है, और अबू हुरैरा ने तलब इल्म के लिए क्या क्या मेहनतें फरमाई, बुखारी शरीफ की रिवायत मौजूद है, और भी जिन हजरात ने अबू हुरैरा पर मुस्तकिल तस्दीक फरमाई, इन्होंने हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला के अहवाल को जिक्र फरमाते हैं। एक मरतबा नमाज के बाद हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला निकल रहे थे मस्जिद, मैं इनके पीछे पीछे चला और कुरान करीम की एक आयत थी, मैं इनसे तफसीर पूछने लगा। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला रास्ते में मुझसे वो तफसीर बतलाते रहे। इसके बाद ये हुआ कि आपका घर आ गया और फिर आप अपने घर में दाखिल हो गए, सलाम करके मुझसे उत्तर मैं वापस आया। जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे चेहरे से महसूस कर लिया कि अबू हुरैरा भूखे और प्यास। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह पाक की तरफ से आ गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे खिलाया पिलाया। दूसरे दिन हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला से मुलाकात की, मैंने कहा कि मैं आपसे मसला पूछने के लिए आया, मसला पूछना नहीं था, इसकी तफसील मैं आपसे अच्छी जानता, लेकिन बात यह है कि मैं भूखा था, मैं जा रहा था कि कहीं आपके साथ जाऊं और आपके घर आपसे खाना पीना मुझे मिलेगा। ये तालिब इल्म होता है। अबू हुरैरा की निस्बत से आप हजरात को भी अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला का बेहोश होना और दूसरे मौके पर भी हजरत जाफर रज़ी अल्लाह तआला की वो तारीफ फरमाते, हमें अपने घर बुला रहे थे और घी की कुकियाँ और उनकी कमरे की उसके अंदर से वो हमें देते भी थी, और अगर कुछ रह गया तो उसको काट कर हम लोग अंदर से ले लेते। ये तालिब इल्म की जाहिरी अहवाल और बाकी की कैफियात इल्म के सिलसिले की होती है। हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह दुनिया से रुखसत हो रहे हैं, आपके तालिब आपसे मुलाकात के लिए और वहीं रबी ये दिमाग शैतान को संतरी मारना, ये सवारी पर अफजल है या पैदल अफजल है, इस मसले पर बहस हो रही है। 40 दिनों से आपने पूछा, किसी ने कहा पैदल अफजल, कहा तो सही नहीं, किसी ने कहा सवारी पर अफजल, फरमाया तो सही, और फिर उसके बाद फरमाया कि जबरे असबा के अलावा तो पैदल है और जबरे असबा पर सवारी, उसके बाद रवाना हो। ये मसला आपने जिक्र फरमाया, रावी फरमाते हैं कि हम आपके घर से बाहर निकले, अभी मसला पूरा हुआ 1-2 मिनट में बाहर निकले और घर से औरतों की रोने की आवाज़ आई, और जो खबर मशहूर हुई कि हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह दुनिया से रुखसत। हजरत मौलाना अबरार साहब रहमतुल्लाह अलैह पर लतीफा फरमाते थे कि हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह दुनिया से जाते हुए शैतान के साथ ही आपका मुनाकसा हो रहा,
दिमाग शैतान जी को खंजरी मार रहा है। तो कहे आखिरी मरहले में शैतान के साथ ही आपका मसला हो रहा है, कहे उनके लिए बदलाना है कि दुनिया में रिश्वत होते हुए भी इल्म के साथ रिश्वत हो। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह से फरमाते हैं कि जितना आपको उससे फायदा हुआ, इमाम बुखारी उस्ताद इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह इमाम मुस्लिम और इमाम नसाई ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के शागिर्द, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह इमाम तिर्मिज़ी से फरमाते हैं कि जितना आपको मुझसे फायदा हुआ इससे ज्यादा मुझे आपसे फायदा। उस्ताद फरमाने शागिर्द से कि शागिर्द से मुझे ज्यादा फायदा हुआ, मेरे मेरी तरफ से तुमको जितना फायदा हुआ इससे ज्यादा फायदा मुझे होगा। हज़रत मुहद्दिसीन ने तौज़ीह फरमाई कि इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह से सवाल करते और बड़े मुश्किल सवाल करते। इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह ने जब रिजाल के सिलसिले की सनद के सिलसिले की चीज होती थी तो अपने उस्ताद मोहम्मद इब्न इस्माइल अल-बुखारी से थी, और जहाँ मसाइल शरिया से गुफ्तगू होती थी तो उलमाए मुस्तहिदीन से जमाने के मुहद्दिसीन मुस्तहिदीन से सवाल करते। ये इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह ने है रिजाल ताज़ी और रिजाल से किससे क्या पूछा जाए, किस सिलसिले में हम तालिबान उलूम नबुव्वत को सबक बन जाए। खुद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की दुकान शरीफ में जहाँ रिजाल पर गुफ्तगू होती है तो उन मुहद्दिसीन की तरफ मंसूब करते हैं जो रिजाल के माजरी, और जहाँ मसाइल बताने होते हैं तो कहीं वराई में नबी रहमतुल्लाह अलैह और कहीं दूसरे जो बड़े अकाबिर मुस्तहिदीन हैं कहीं भी मुस्तहिद इनकी तरफ मंसूब करते हैं। तो खैर इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह इमाम बुखारी ये फरमाते हैं मुहद्दिसीन ने उसका जवाब ये दिया उस्ताद अगर उसको ऐसे तलबा मिल जाए जो बड़े मेहनती हैं मुताला करके आ रहे हैं सबक में सवाल जवाब सवाल मुकद्दरा और उसकी जिंदगी जो पेशी की इबादतों की हो तरासी की पेशी की हो ऐसे मसाइल के सिलसिले में तलब आजीज जब तैयारी करके जाते हैं तो उस्ताद मोहतरम को इससे ज्यादा तैयारी करनी चाहिए। इसलिए हमारे एक दोस्त थे मदीना यूनिवर्सिटी के वो पढ़ते थे, उनको और आगे पढ़ना था तो मशवरे के लिए आए। मैंने कहा कि आप मदरसे बन जाइए एक जगह से इनको तस्वीर के लिए दावत दी गई थी। मैंने कहा आप इदारे में तस्वीर ले जाइए आप वहाँ पढ़ रहे हैं और यहाँ मुदरसे बन के पढ़ाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा तैयारी करनी होगी। वहाँ चार साल में जितना इल्म आपको नहीं मिलेगा उतना यहाँ एक साल में आपको रगड़ा जाएगा। तलबा की तरफ से सवाल होंगे तो कई फनून की किताबें आप पढ़ाएंगे तो यकीनन आपको इसके लिए मेहनत ज्यादा करनी। तो ये इमाम बुखारी का इशारा यही था कि इमाम तिर्मिज़ी जैसा शागिर्द मिला अल्लामा तस्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के उलूम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के उलूम लोगों तक पहुँचे इसकी वजह यही थी कि अल्लामा तस्मीरी को समझने वाले मौलाना मुख्तलिफ हजरात आपके शागिर्द है बुखारी शरीफ के सिलसिले में तर्जमाना सुन्नत के मुतअल्लिक मौलाना बदर आलम रहमतुल्लाह अलैह इन्होंने आपकी किताब आपके दुरूद को मुरत्तब किया। हजरत मौलाना बिनोनी रहमतुल्लाह अलैह ने मालिक सुन्नत में आपके मुख्तलिफ उलूम को फरमाते हैं अल्लामा बिनोनी के एक मरतबा एक मजमून लिखने के लिए मुख्तलिफ किताबों का मुताला करना पड़ा और जो किताबें जो आम मुतदाबिर उलमा जो पढ़ते हैं वो नहीं। अल्लामा तस्मीरी की किताबों का उनके मुताले का हाल बहुत अजीब व गरीब होता था। पूरी किताब पढ़ डाली कई मरतबा पढ़ ली उसके बाद वो मजमून वहाँ से गया। तो मारी उस सुनन में वो मुखल्ला भी तबाह होकर शरह लिखते अगर तस्मीरी के तालिबे होते तो बहुत जल्द ये किताब मुकम्मल हो। लेकिन अल्लामा तस्मीरी के उलूम की को खोलने के लिए उसकी वजाहत के लिए हजरत इब्नुल रहमतुल्लाह को बड़ी मेहनतें कर दी। वो है जिसके जहन और दिमाग के अंदर हर वक्त ये चीज रहे और बसे और कोई ना कोई सवाल उसके जहन के अंदर पैदा हो इसका नाम है तालिब इल्म। अबू हुरैरा ने यही किया ताबीन ने इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इनके अहवाल में आता है रात को कलम लेकर सोते थे जहन में कोई चीज आ गई और उसको लिख कभी नींद से उठे हैं और उठकर लिख रहे हैं रात में कई कई मरतबा उठे हैं और लिख रहे हैं।
طالب علم کی کو بڑھا دیتا ہے۔ حضرت علامہ قشمیری رحمۃ اللہ علیہ دیوبند میں خبر مشہور ہو گئی کہ آپ کا انتقال ہو گیا۔ صبح سے پہلے شہری کے وقت میں حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت مولانا شفیع احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کی حیات، یہ دونوں حضرات وہاں گئے، علامہ قشمیری رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا کہ وہ ہاتھ رکھ کر کتاب کا مطالعہ کر رہے ہیں اور بہت ہلکی سی روشنی ہے۔ یہ حضرات گئے، اطمینان ہوا کہ حضرت جیتا ہے۔ اس کے بعد علامہ قشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ حضرت کون سا مسئلہ ایسا ہے جو آپ کے مطالعے سے رہ گیا، اور اگر کوئی ایسا ضروری مسئلہ تھا تو ہم شاگرد ہم خدام کے کام کے آپ ہم سے کام لے لیتے، لیکن اس مذاکرے اور ذوق میں آپ اپنے سیکھوں کو اس طرح تھکا رہے ہیں، یہ اچھا ہے۔ حضرت علامہ قشمیری نے فرمایا بڑی شفیع، یہ ایک روگ ہے، یہ ایک بیماری، اللہ کرے کہ وہ بیماری ہو جائے اور آپ کو بھی لگ جائے اور یہ ہندی شوق اور ذوق اس طرح کا ہو جائے کہ اس کے بغیر ہمیں چین نہ آئے۔ اس لیے حدیث طلبا مدارس اسلامیہ میں ہمارا آنا اسی لیے ہوتا ہے کہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور کو سمجھ لینا۔ ہم عجمی لوگ ہیں، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم سیکھنے کے لیے بہت سے متعلقات کے علوم کی ضرورت پڑے گی، بہت ساری زبانوں کی ضرورت پڑے گی۔ طالب علم مدرسے میں داخل ہوتا ہے، اردو زبان بنیادی طور پر مدارس کی پڑھانے کی زبان میں میڈیم ہمارا اردو ہے، اس لیے اردو زبان کی موقع پلک سمجھنا، درست کرنا، تحریر میں، تقریر میں اردو کتابیں پڑھنی ہوگی۔ ابتدا میں تو اردو کی آسان کتابیں آپ پڑھیں گے، اب اس کے اندر کچھ کتابیں ہوں گے جس کا تعلق صرف ادب سے ہے، اردو کی پہلی، دوسری، تیسری اور اس طرح کی بہت ساری اردو کے سلسلے کی کتابیں، کچھ کتابیں وہ ہے جس کے مصنفین نے کسی ایک موضوع پر کتاب لکھی ہے، اسلام کیا ہے، اسی طریقے سے صحیح سے سمر، صحیح سے دیور، اور بھی بزرگوں کی حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت پر کتاب منتظر، حضرت مولانا حضرت الرحمٰن بہاری رحمۃ اللہ علیہ اور ہمارے اکادمی کی بہت ساری اردو میں ایسی کتابیں جو طالب علم کی سمجھ میں آ جائے، اس میں دونوں چیزوں کا فائدہ ہوتا ہے، کچھ اردو ادب بھی ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کسی موضوع سے متعلق ہوتی ہے تو عقائد ہے، مسائل ہے، دونوں فائدے ہو جاتے ہیں۔ جو طلبہ حافظ ہوتے ہیں، حافظ ہونے کے بعد کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ وہ عالم مکمل نہیں ہو، بیچ میں سے چھوڑ دیتے ہیں۔ اب اگر انہوں نے اردو میں مسائل کی کتابیں پڑھی ہوتی، تراویح پڑھانا ہے، کبھی بارش نہیں ہوئے اور کسی طرح امامت کرا لی تو مسائل کے سے واقف نہیں ہوں گے، برائے واجبات، سنن، مشکلات، مکروہات، نماز کے، روزوں کے یہ نہیں جانتے ہوں گے تو بہت سارے مسائل پیدا ہوں گے۔ تو اردو زبان ہندوستان میں اللہ تبارک تعالیٰ نے زبان کو وہ قوت اور تاثیر دی ہے کہ دنیا کا کوئی بھی ہندی کا، گجراتی کا، بڑے سے بڑا پترکار ہو، بڑے سے بڑے لکھنے والے ہوں، جب تک اردو زبان نہیں پڑھتے، اردو زبان کی تاثیر سے وہ آشنا نہیں ہوتے ہیں، وہاں تک نہ ان کی گجراتی، نہ ان کی اردو مکمل ہوتی ہے، نہ ان کی ہندی مکمل ہوتی ہے۔ گجراتی میں ہمارے یہاں جماوت کر کے اخبار یعنی پترکار جو صحافی حضرات ہیں ان کا ایک جمگتا ہے، اس کا نام رکھا ہے جماوت۔ اس میں ایک نوجوان لڑکی کبھی کبھار گجراتی میں چیزیں ذکر کرتی ہیں، وہاں اردو کے اشعار ذکر کرتے ہیں، اور ایسے شاندار اشعار جس کا تعلق مہم سے ہے، علامہ اقبال جیسوں کے اشعار اور دوسرے شعرا کے وہ اشعار جو موقع اور محل سے مناسب ہوتے ہیں اور وہ بہترین اردو میں اس کو تعبیر کرتے ہیں، یہ اس کے بغیر ان کو مفر رہی ہے۔ اللہ پاک نے اس زبان میں ایسی تازگی اور ایسی مثال رکھی ہے اردو میں کہ دنیا کا کوئی عظیم اور کوئی حضرت مولانا اسماعیل صاحب بھوتا ہمارے گاؤں کے مدرسے کے بنان کے محتمین کا یہ فرماتے ہیں کہ میں رسیا کے کچھ ممالک میں گیا تو سوویت یونین سے ٹوٹے ہوئے آذر بائیجان، ازبکستان، قزاقستان، تاجکستان ان ملکوں میں گیا تو وہاں وہاں کی مقامی زبان چلتی ہے یا انگلش چلتی ہے، لیکن جب میں اردو بولتا تھا تو ان لوگوں کو کچھ کچھ سمجھ میں آ جاتا۔
वजह मुसीबत का शाहरुख खान, अमिताभ बच्चन, ये दुनिया है उनकी वजह से इनके आसार इनको याद हो। खुद मुझे मस्जिद नबी से हम अपने कमरे में आ रहे थे और जिस समय दो छोटे छोटे बच्चे आ रहे थे वो मुझसे पूछ रहे हैं कहाँ से हो, मैंने कहा हिंदुस्तान। उसने फौरन कहा शाहरुख खान के मुल्क, मैंने कहा वो रेरा के मुल्क। आपको शाहरुख खान की क्या नस्बत, आप सऊदी के लोग, आपको तो अबू हुरैरा खाली जी से बनी। अब रविनाम ये हजरात है जिससे आपको अपने आप को मारूफ करवा लिया, लेकिन खैर फिल्म में उर्दू जबान को दुनिया में कहाँ से कहाँ पहुँचा। हमारा तो उनके दावत तो तबीज की ये जबान है। हिंदुस्तान में बड़े तबीर में हम लोग यही बोलते हैं, यूरोप के मुल्कों में, अफ्रीका और इंग्लैंड में भी हमारे उलमा की यही जबान है और इसी में वो मिठास है। इसलिए अजीज तलबा आपको इस जबान की ताजगी के लिए आजमा होना पड़ेगा और इस्लाम की रोशनी में हजरत मौलाना अली रजी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि एक ढेर है उसमें से आपको इंतखाब करना है, कोई भी किताब कई मुस्तफ़ आपने ले ली और कर ली तो ये आपको नुकसान दे। किसी मुश्किल की किताब है, बेदी की किताब है, गैर शुरू तौर पर आपको वो अपने नजरियात की तरफ ले जाएगा और एक मुद्दत के बाद जब आप उसके नजरियात से बिल्कुल उसके साथ मुस्तफिक हो गए होंगे, अब जब आपको कोई समझाने के लिए आएगा तो आपकी समझ से बाहर होगा। हमारे गांव के एक साहब हमारे इस्लाम से वाबस्ता हो, पहले वो बड़े जी थे, देवबंदी हुए और फिर उसके बाद वहां से एक दिन मैं इनसे मिलने के लिए गया। मैंने इनसे कहा कि साहबा इकराम के मुताबिक आपके दिल में क्या बात, साहबा की मोहब्बत और अजमत आपके दिल में जब आप बड़े भी थे तब क्या थी, जमात इस्लामी में आए तब कई थी और अब देवबंद जी थे तब और अब जब आप इस तरफ पहुंचे तो कई का कुछ फर्क है। उन्होंने कहा इससे ज्यादा है, झूठ बोले हो कि मुझे परेशियत और देवबंदियत से ज्यादा जब मैं जमात इस्लामी में पहुंचा तो साहबा इकराम की मोहब्बत मेरे दिल में आई। मैंने कहा आप तहरीर से मुझे तहरीर करने की लिख के दीजिए कि मुझे साहबा इकराम की मोहब्बत जमात इस्लामी में जाने के बाद ज्यादा हुई, लिखने की क्या जरूरत, मैंने कहा मुझे जरूरत लिख लिया उन्होंने। उसके बाद मैंने नबी साहब हो की किताब के खिलाफ तो मौजूदियत आपने पढ़ी है, बता दिए अल्लाह आलम पढ़ी होगी आगे पढ़ी होगी, न पढ़ने पर भी इनको हजरत की किताब से महरूमी का एहसास हुआ होगा इसलिए ये कह रहे होंगे। मैंने कहा उसमें तो मजामी है साहब आए इस्लाम के, बता दी आपकी इसमें क्या राय, उनकी जबान से फौरन जुमला निकला फिर इसका क्या मतलब, ये था कि ये जो चीजें लिखी है वो तारीख के हवाले से लिखी है और सही बातें है। तो उनको मैंने कहा ये तो आपने लिखा था लेकिन मोहब्बत साहब और इकराम की ज्यादा है, ये जरूर अगर आपके दिल में मोहब्बत होती तो आप उसकी तारीफ करते और आप ये कहते कि ये किसी की लिखी हुई है, कुरान और हदीस साहबा का जो तस्वूर हमें बताती है वो ये नहीं है। अल्लाह पाक ने वला इन्नल्लाह हक वइलैकुम अल-ईमान वज़य्यनहु फी क़ुलूबिकुम वकर्रह इलैकुम अल-कुफ्र वल-फुसूक वल-ज़ियान, ये जो चीज बतलाई है आपका ज़हन कुरान और हदीस के मुआफिक होता तो आप फौरन साहबा इकराम की तरफ से खड़े हो जाते और उसका उससे लड़ने के लिए आप तैयार होते, लेकिन आपको मेरे सामने उसका क्या, यानी मौजूद किताब में लिखा वो तारीख के हवाले से लिखा है, वाकई और सुना गुना के हवाले से लिखा है, इसलिए सही होना चाहिए। साहबा इकराम को कुरान की और हदीस शरीफ की रोशनी का देखना है, हमारी तारीख की किताबों के हवाले से साहबा को नहीं है। मुझे आपको बताना है कि ये गैर शुमूली तौर पर कितने आगे बढ़ गए थे कि कोई इसका एहसास नहीं, इसलिए किसी भी किताब को पढ़ने से पहले अपना तारीख इकराम का आप तस्वीरा करें। उर्दू अदब की किताब है लेकिन अभी अपने अदब ही के अंदर सारी वो चीजें कर लेता है जिसकी तरफ को हमें माहिर करना चाहता है। इसलिए बातिल फिरकों ने, बातिल जमातों ने तहरीर तस्वीर इसी तरह की चीजें अपना कर उर्दू में भी इतना मवाद तैयार कर दिया है कि हर किताब पढ़ने के लायक नहीं है। अपने अदाजराम की रोशनी में आपको उर्दू की आसान और सहज किताबें साहबा इकराम की तारीफ पर उर्दू में विधि चलती है, अरबी से उर्दू भी है और बहुत अच्छे अंदाज के अंदर वो चलती है और इस तरह की कई किताबें हैं जो बहुत शानदार अंदाज के अंदर इस्लामी तारीख और इस्लामी अजीबों की जबान पर लिखी गई। ये तो उर्दू जबान के मुताबिक आपके गुफ्तगु है, उसके बाद फारसी में हमारे तलबा फारसी की किताबें पढ़ते हैं, फारसी क्यों पढ़ी जाती है, बदारी में क्यों रखी गई, इसको समझना होता है। एक तो बात यह है कि हिंदुस्तान में इस्लाम आया
ईरान के और अफगानिस्तान के राष्ट्र नाम के आने की और भी उसकी बहुत सारी कथने हैं, लेकिन एक बड़ी तादाद में जो लोग आए और हाकिम और गवर्नर की शक्ल में यहाँ जो मुसलमान आए, ये उमूमी तौर पर ट्रैवल पे ही जो आए, ये सारे हजरात ईरान और अफगानिस्तान से आए, वहां की जबान फारसी थी। इसलिए हिंदुस्तान में भी जब इन्होंने हुकूमत की तो इनकी जबान फारसी है। ये 600 साल तक इस मुल्क की सरकारी जबान है। कभी गुजराती में एक साहब ने किताब लिखी है कि गुजरात के बादशाहों के जमाने में नागल कोप जो है हिंदुओं में, ये नागल कोप ने फारसी में क्या खिदमा संचार। गुजराती में एक छोटा सा रिसाला आया है, नागल कोप की फारसी के अंदर सारी की सेवा है, उन्होंने क्या सेवा है, क्या खिदमत उन्होंने बताई। तो एक तो फारसी जबान बादशाहों की और इस मुल्क की सरकारी जबान 600 साल तक रही। दूसरा, इस्लाम के आने का जो जरिया हुई वो जबान भी यहाँ पर अरब के आए जजीरतुल अरब के और हिंदुस्तान के साहिल समंदर पर जाए जजीरतुल अरब से जो अरब आए मलबार में गुजरात में और इसी तरह केरला में बीच में गोवा वगैरह के इलाकों में इधर मद्रास के इलाकों में भी गए, ये इंडोनेशिया मलेशिया जाते हुए वहां भी गए। इस तरीके से हिंदुस्तान के दरिया किनारों पर अरबों की आबादी जरूर थी, लेकिन एक बड़ा हिस्सा हुकूमत के लिहाज इसी तरह सूफिया ए किराम उलमा ए किराम जो तशरीफ लाए उमूमी तौर पर जिनकी जबान पर तसव्वुफ की जबान भी इनकी जबान भी आप नहवी पढ़ रहे हैं एक कुछ मेरा पढ़ रहे हैं फारसी जबान के अंदर माँ की तरी की है इन सेवा अंग्रेजी दौर की लिखी हुई लेकिन तो वही जबान चलती। इसलिए आपको अब मदारिस इस्लामिया में फारसी का निकाब कम करके दूसरी किताबें अरबी की और उर्दू की शामिल की गई है, इससे क्या ये चीजें कम हो गई। लेकिन जिन मुल्कों के मैंने नाम लिए उज़्बेकिस्तान कज़ाकिस्तान ताजिकिस्तान उमूमी तौर पर वहाँ अपनी मकामी जबान के साथ फारसी जबान भी चलती है। तो हमारे उलमा ने हमें फारसी उर्दू उसी वक्त सही अच्छी तरह पढ़ी जा सकती है जब आपने फारसी किताबें भी पढ़ी हुई। फारसी का अदब भी थोड़ा सा आपको याद हो, आसान फवाइद फारसी लिखे गए हैं हजरत सही साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह में, और इस तरीके से आपने यहाँ तहसीबुल मुंतकी है आमन की लगती है सर्द भी है फवाइद भी है और अदब भी है निकायतुल लदी हल सबक ये अदब की किताबें हैं। नाहवल के साथ साथ जिसमें अदब भी आ जाता है मुकरदार भी उसमें जिक्र किए गए हैं, ये फारसी की किताबें भी आप पढ़ते हैं। लेकिन अब चूंकि हमारे यहाँ इसका रिवाज कम हो गया, लेकिन अभी भी यूनिवर्सिटियों में कॉलेज में फारसी का निताब है मतलबी पढ़ाई जाती है कुछ कुछ कॉलेज के ऊपर के दर्जा के अंदर, तो फारसी जबान से हमारा ताल्लुक और हमारा हमारी मुनासबत है कुछ हिस्सा होता हमारे घर से निजामी में शामिल है उसके अबवाब है जिनका अखलाकियात निजाम हुकूमत चलाने के उसूल भी शुरू में लिखे हैं और फिर अखलाकियात में और किताब रिफात दे गए हमारे हदीस शरीफ की किताबों में आती है। इस तरीके से अखलाकियात और आदाब के भी बहुत सारे अबवाब है, ये इंसान को उदन मंदी दानिश मंदी समझदारी और अकलमंदी की ताली ये किताबें भी फारसी की है। अब कुछ तो फारसी हमें इसकी पढ़नी होगी इसकी समझनी होगी जिससे अपनी उसके राज अरबी में हो गई उर्दू नबी पाकिस्तान से हो गई, इसलिए और फिर उसके राज जरूरी नहीं रही और भी उसकी अरबी जबान में भी उर्दू जबान में भी बहुत अच्छी अच्छी तालियात में भी खासियत या अवार में भी और नस्ते सब कबीर और सबसे कबीर और सीमों की तनाव के सिलसिले में बताने के सिलसिले में इलाज के सिलसिले में सभी किताबें सब चुकी है और उनके अंदर भी बहुत ही अच्छी अच्छी बातें निकाली जाती है। तलब अजीज को सबसे पहला जो मसला आता है अरबी जबान, अरबी जबान में नहवल है सर्व बलागत मंतिक है और अदब फिर उलूम के फनून के अतबार से मंतिक आएगी फलसफा आएगा इसमें हैयत देवबंद वगैरह में वो भी इस किताबें पढ़ाई जाती है वो भी आएगी ये भी है फलसफे के रस के लिए इस तरह मुख्तलिफ उलूम व फनून में सबसे पहले अलिमों को जिस चीज से वास्ता पड़ेगा वो नहवा सर और उसी में हमें सबसे बड़ी मेहनत करनी। नहवा सर में दुरुस्त नहविया मानिया रखी गई
दारुल देवबंद के उस्ताद हजरत मौलाना मोहम्मद इब्नुल्ली साहब दामत बरकातहू, इन्होंने और भी जितनी किताबें लिखी है बड़ी मेहनत से इन्होंने अपनी इस किताब को तैयार किया है। लेकिन ये हमारा दरसे निजाम का एक उसलूब है, नजबतुल उलमा का अपना एक उसलूब है। अरब मुल्कों की अरबियत और वहाँ की यूनिवर्सिटियों में जो अरबी जबान सिखलाई जाती है उसका अपना एक उसलूब है, और यूरोप के मुल्कों में दुनिया भर की मुख्तलिफ जबानें लैंग्वेज के उनवान से इंसानियात के उनवान से जो सिखलाई जाती है उनका भी अपना एक उसलूब है। जबानें बदलती है, हमारी गुजराती जबान में भी मशहूर है और वैसे हमारी इंसानियात का कहना है हर जबान की उम्र 500 साल सिवाय अरबी जबान। कोई भी जबान आज से 500 साल पहले बोली जाती थी अब उसका एक लफ्ज भी वो नहीं होगा, पूरी बदल जाए, लेकिन बदलती है आहिस्ता है तदरीजी तौर पर, कुछ कलिमात बदले फिर उसके बाद कुछ और बदले, इस तरह 500 साल में मालवी ने इंसानियात का कहना है पूरी जबान बदल जाए। क्लासिकल यूनिवर्सिटी, क्लासिकल लाइब्रेरिया, ऐसी लाइब्रेरी जिसके अंदर किताबें तो रखती है आपको पढ़ नहीं सकती, हर नमाज का ये हाल है। यूनिवर्सिटियों में वहाँ की जो लाइब्रेरी होती है उसमें 2 लाख की लाइब्रेरी है, खुद हमारे यहाँ खाने में कुछ किताबें हैं पुराने मकसूदा, इसी तरह अहमदाबाद शहर में भी मोहम्मद का लाइब्रेरी है, हजारों मकसूदा जहाँ पर रखे हुए हैं वहाँ कुछ वो ऐसी किताबें हैं जो कुछ गुजराती है, उर्दू है, हिंदी है, कुछ और भी दूसरी जबानों के कलिमात है, मजमुआ मिलाकर आप उसको पढ़ना चाहे नहीं पढ़ सकते, समझना चाहे कहीं कहीं आप अटक जाए। कभी गुजराती ये एक मखसूस जो अवामी जबान थी उर्दू अपने इब्तदाई मरहलों में जब थी उस वक्त उसकी एक कैफियत थी, बाद में बदलती गई तो हर जबान नहीं है, लेकिन इतना नजर नजदीक की बरकत ने अरबी जबान को भी पुराने कहीं की नस्बत से महफूज रखा। इसलिए इमाम बुखारी ने 1200-1250 साल पहले बुखारी शरीफ तदरीब की और दूसरे मुसलिबीन ने मुफसरीन ने फुकहा ने फिक्र कलाम की मारिफत है वही जबान है जो जबान कुरान और हदीस, हम भी वही पढ़ते हैं जो जबान कुरान और हदीस, लेकिन बात यह होती है कि जो उसके मुफरदात होते हैं वाह ऐन और लाम कलिमा जो होता है, हम लोग तंत्री नजर से उन कलिमा को पढ़कर गुजर जाते हैं और नहीं करते हैं। जब गुजरत में आया ये बैल उसके बाद जब मदीना में आए एक तो उनके कसरत मबारी सदुद द्वारा दिया अल्फाज के बदल में थे, खासियत या हुआ में उसके महान बदलते हैं, वो एक दूसरी बहस दस के पैर का इस्तेमाल बाब बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारी शरीफ में कुरान करीम की आयात को एक जगह पर जिक्र किया, वहाँ वो कलिमात लाए जिसका ताल्लुक तर्जमत अलबाब से है या अक्सर हदीस में वो लफ्ज आया है, लेकिन साथ इमाम बुखारी वो पैर की वो आयत भी लाते हैं जिस आयत में जो हल्फ है पहले और दूसरे में फर्क ये कि वहाँ वा कलिमे में जो हल्फ है वो यहाँ ऐन कलिमे में, यहाँ ऐन में है वो वहाँ लाम में है, किस तरह का फर्क होता है। इमाम बुखारी तालिब इल्म को बतलाते हैं कि कुरान करीम की आयत में ये लफ्ज भी इस्तेमाल हुआ है ये भी हुआ है, बजाही दोनों के हरूफ मिलते जुलते हैं तो तुझे इतवा न हो जाए कि दोनों एक ही मात्रे के हरूफ, इस बुनियाद पर फर्क करके बतलाते हैं। ये तालिब इल्म के लिए पाइन और लाम कलिमा याद रखने के बाद जब वो पढ़ेगा तो ध्यान और तवज्जो, कुछ लोगों ने एक तरकीब की बनाई जिससे हरूफ उनकी, अब जब अलिफ हमजा कहा जाए अलिफ कहा जाए, ये जब अलिफ या हमजा है ये पहले से आएगा दूसरे में भी और माना उसका ही बनेगा, लेकिन एक तरकीब के एतबार फर्जी उसकी जो तकसीमात है उस एतबार से इतरा के एतबार से आप अलिफ अलिफ और अलिफ, फिर अलिफ रहेगा अपनी जगह पर फिर बा आएगा फिर उसके बाद एक और हल अखीर का आएगा, ये अलिफ से लेकर या तक अखीर हल बदलेगा, फिर ये बीच वाला हल एक एक करके बदलेगा और फिर पहले वाला तब्दील होगा। इस तरीके से लोगों ने जबान में मेहनत की
और साइन और लाम कलमों को इन हुरूफ की तहकीक में मुरतब करके इनसे जो मादे असलियात जो मानी निकलते हैं उनको तरकीब देकर तलबा को समझाना था। इस वक्त कुरान याद के इस्तेमाल यही है, उन्होंने कुरान करीम के सिलसिले में भी इसी तरह तरकीब देकर मकसद के बच्चों को कुरान करीम समझाने की कोशिश। तो नहव तो आपको एराब बदलाएगा और तर्जमा करने में इससे सहूलत होगी, आप फाइल मकबूल इनका फर्क समझेंगे, तमीज मकबूल लहू मकबूल मुद्दत ये क्या है इसके अतबार से इसका तर्जमा करते। तो आपको नहव में एराब की दुरुस्तगी होगी। अभी मदद की नमाज एक जगह पर हमने पढ़ी, इमाम साहब तालीम कर रहे और हज का बयान मुल्तजम को वो बार बार मुल्तजिम कर रहे और फिर मजीद ताजुब ये हुआ कि हजरत शेख ने वहां लिखा है कि मुल्तजम यानी जहां की मदने की जगह, वो मौलाना वो पढ़ भी रहे लेकिन फिर भी उसको मुल्तजिम ही बोलते। मुल्तजिम तो मैं और आप है, वो जगह तो मुल्तजम है, हम की मदने वाले हैं उससे, अब जारी और दुआ करने वाले बैतुल्लाह की चौखट से लेकर हजरत अकबर तक की बीच की जगह उसको मुल्तजम कहा जाता है। तो बतलाना ये है कि अब ये इशारे मुल्तजम का की तशरीह हजरत शेख ने खुद की कि ये गर्व है हजरत बदला रहे और इसके बावजूद जो तर्जमा उसका करना इसमें पाया गया। तो इसलिए नहव हमारे तलबा नहव है तो कुछ मेहनत कर लेते हैं, अगर से प्रैक्टिकल जब इबारत पढ़नी होती है तो परेशानी होती है, उसमें हम कमजोर हैं, लेकिन सर्फ में हमारी इससे ज्यादा कमजोर। इसलिए कि सर्फ हमें एक तो कलीमे का पूरा बदन निगा नाम भी है सांके का, इसमें उसको डाला जाता है, माजी का वजन गुजारे का वजन इसमें बाय का इसमें मकूल का दर्द का ये सारे अवदान आप करते हैं मालिक सर्फ में या दर्द की जो भी किताब पर एक को पूरा वजन याद है। इसका मतलब ये हुआ कि ना होने तो आखिरी कलमे के एराब को देख रहा है, अब होता है एराब के हर को एराब के गुरु, लेकिन सर्फ में पूरे कलीमे का वजन मुकम्मल आपको सही समझना है वरना ये भी मुंतजिम मुंतजिम देखा हो जाए। इसलिए सर्फ में एक तो ये बात, दूसरी बात परेशानी है कि सर्फ में आखिरी कलमे में पाए लाम में ये ग्रुप तारीफ जैसे कोई हल्फ अगर असली में आया या बीच में आया तो तारीफ की होती, तारीफ की वजह से अगले इंसान उसमें तकसीब कर देते हैं। असली हर अपनी शक्ल में नहीं रहता, एराब अपनी शक्ल में नहीं रहता, दूसरी शक्ल ले रखा जाता है, तो वहां पर तालीम इलमों को पता ही नहीं कि आप असल में क्या था। हम लोग पढ़ते थे हजरत मौलाना ज़ुल्फ़िकार साहब थोड़ा मजाक फरमाते थे, वो फरमाते थे आप असल में कब कभी पता, कब था ये तो किसी को मालूम नहीं है, हमें निशान भी जानते हैं कि आप का लफ्ज वो बन रहे थे और चूंकि वो वाव के साथ है हाउ, अब वो वाव कब निकला हमें निशान ने अपने इस्तेमाल के लिए कर दिया। हर जबान वालों ने अपने लिए ही किया है, अरबी लोग ही बिचारे नहीं, हम अरबी लोग गुजराती और उर्दू वालों ने भी अपनी जबान में अपने अल्फाज को इस तरीके से बदल दिया है कि जब आप उसका पूरा गुजराती में एक लफ्ज बोला जाता है बारबदी औरतों को तलाक देने के लिए हमारे बिहार में उस वक्त ये सही था नया नहीं था, इसलिए हजरत मौलाना अब्दुल्लाह दादी साहब रहमतुल्लाह अलैह इसको सही से कही। मुझे बताना है कि लफ्ज पारदर्शी है लेकिन है असल पारी फर्जी। मैं अपने तलबा को मजाक में कहता हूँ कि आपको भी पारी फर्जी पारदर्शी होती है, साल पूरा हो रहा है थोड़े हजीब के तलबा को तो पारी किया जाता है, वहां तो यही लफ्ज बोला जाता है, गुजराती जबान में अगर होता तो यही माना बनता है। तो अरबी जबान में तालियात उसी के अंदर बोलने की हमें परेशान किया, एराब आपको मालूम है कि मुकद्दर माने गए हैं, सिर्फ बोलना है कि यहाँ पर सुना है लेकिन है नहीं, ये क्यों हुआ है, इससे कि तालीम ने हल्क को दूसरे हल्क से बदल दिया और तालीम ये क्यों हुई, जबान में शिक्ल पैदा होता था, उस शिक्ल को दूर करने के लिए इन्होंने कवायद के अतबार से अरबी जबान की तालीरात के अतबार से जो कवायद है सबसे ज्यादा तालीरात को जानना हमारे तलबा के लिए जरूरी होता है, इसलिए सीखे के असली हुरूफ
क्या थे और क्या हुए और क्यों हुए, ये पुस्तिका में सब के अंदर ये हमें पढ़ना पड़ता है। एक तो वरदान याद करना, इसको तो अच्छी तरीके से रटा जाए। हजरत मौलाना अबरार साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि हम लोग अरबी में बोलते थे, हजरत मौलाना को अल्लाहाबाद में अरबी जबान में बोलने पर जैसे उर्दू में आप सरासर बोलते ही जाते थे, अरबी अंजुमनों के जलसे में हजरत मौलाना को हमने देखा कि उर्दू की तरह सरासर और रवानी से आप अरबी भी बोलते थे मुतरादिफा। तो आपने फरमाया कि हमने कैसे की थी, फरमाया आपस में बात करते थे कि दूसरे को पूछते थे हल समझ तुम, इस तरीके से ये जुमला बदल कर हम बोलते थे। तो अपने साथी के साथ मुदाकरा इन गर्दानों का बार बार करना होता है। एक तो नक्शे गर्दान जबानी याद करना है, दूसरा उसके बाद जो बड़ा मसला आता है मोहनत की कमी, मोहनत का सेवा है। अब जमा मोहनत है, बाकी मोहनत है, जमा मुजक्का हाजिर का सेवा है, यहाँ बहुत सारे सेवा हो जाते। जब कुरान करीम आप पढ़ेंगे और वहाँ कभी अल्फाज आएंगे, जाहिर में आपको ये लग रहा होगा कि ये वाली मोहनत का सेवा है और वो नहीं होगा, वो जमा का सेवा है। आप जमा का समझ रहे हैं और वो वाली का सेवा होगा। इस तरीके से कुरान करीम के तर्जमे में गलती वाकई होती है, तो ये इनमें शर्त में दर्दानों को पुख्ता करना, फिर उनका तर्जमा अच्छी तरीके से याद करना। अरबी से उर्दू तो हो जाता है, लेकिन जब उर्दू से अरबी करवाना होता है वहाँ जमाई जब आती है तो ताजे के इनको परेशानी देखना। इसलिए इन गर्दानों के साथ इनकी उर्दू से अरबी किस तरह की जाए, ये इमाम की पहचान के बाद होता है, इसलिए इनको पहचाना है। अरबी जबान में किताब छोटी सी है, नजवा की किताब में भी है और भी दूसरे मदरसों में रखी गई अरबी जबान के 10 सबक, नंबरों पर मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ। इन्होंने अपनी किताब के अंदर एक तरतीब बनाई, तालिब इल्म नंबरों में कलिमात बनाने में अरबी से उर्दू, उर्दू से अरबी बनाने में जो तालिब इल्म की गलतियाँ होती वो तीन जगहों पर उससे गलती होती। मौसूफ सिफत का इकरार उसको नहीं होता है, वो उदा उदा के लिए समझ लेता है या कभी मुबतदा खबर समझ लेता है, उसको कवायद मालूम नहीं है, अली इस्लाम कब आता है, इजाफत कब होती है। तो मौसूफ सिफत, मुबतदा खबर और मुजाफ मुजाफिले, इन्होंने इन तीन को अलग अलग सबक में जिक्र और तालिब इल्म को फर्ज बन जाता है कि जब आप जुमला मुकम्मल करें, ये जुमले नासिक होते हैं मौसूफ सिफत वाले भी इजाफत वाले भी, लेकिन तालिब इल्म उसका तर्जमा कभी मुबतदा खबर का कर देता है, कभी मुबतदा खबर होते हैं और वो तर्जमा उसका नासिक का कर देता है। इसलिए इदारे मुंतमीज हाथ में तो नहव में भी और सर्त में भी सारे उलूम की बुनियाद ये नहव है। लेकिन अब मदारिस इस्लामिया में मदार तरतीब और तदरीज से उसको रखता है। आप पहले साल दुरुस्तुल नहविया यहाँ पर है, उसके बाद तरक्की करके हिदायत नहव है और फिर उसके तरक्की करके काफिया या सर सुदूर तदकुन नदा सर नामी सब इससे इस तरीके से किताबें आ रही है। सर तदकुन नदा और सर सुदूर नहव उनका तो अंदाज दूसरा है, इसी तरीके अमीर का उसका अलग अंदाज। हमारे यहाँ देवबंद के किताब में ये जो किताबें हैं नहव अमीर है या नहव अमीर का उर्दू तर्जमा है या नहव अमीर के अंदाज में नहव काफी जैसी किताबें लिखी गई और फिर उसके बाद हिदायत नहव है और फिर उसके बाद काफिया है, ये तीनों तजवीद के साथ है। तालिब इल्म पहले साल ये चाहे कि मैं सब समझ जाऊँ कि मजबूआत कितने ही क्यों है और पुराना मजबूत क्यों है, मनसूब क्यों नहीं, ये मनसूब है मजबूत क्यों नहीं, ये बहस है अभी आपकी नहीं। आपको तो अभी सिर्फ नक्शे मसाइल याद करना है, कवायद को याद करना और उसका इजरा किताब में करना है। जब आप जैसे नहवे कासिमी के मुसन्निफ ने लिखा है, इंतकाल हो गया उनका, हजरत मौलाना वलीद नमा साहब की शागिर, इन्होंने एक तरतीब से नहवे कासिमी पहले वो दो तीन कलीमे लिखते हैं, जुमले लिखते हैं या नासिका है तो नासिक लिखते हैं, फिर उसके बाद उसको समझा दें कि ये इसका माना है और ये इसकी पूरी तशरीह कर, फिर उसके बाद कायदे की शक्ल उसको दे, तालिबे इल्म को वो कायदा याद करना पड़ता तशरीह है, उसके बाद मिसालें दें,
और मिसालों में इन्होंने लिखा है अलरा तीनों हिस्सों को अपनी किताब में नहवल की किताब है लेकिन मुकम्मल कर दिया है उस किताब। आप देखते हैं अदब की किताबें बहुत सारे हजरात में लिखी लेकिन हजरत मौलाना वलीउद्दीन साहब ने जब ये किताबें लिखी तो हल्की फुल्की लिखी, आपने मामूली मामूली जुमले जबकि दूसरे कई मुसलमी है इन्होंने पहले की साल तालिब इलमों पर ऐसा बोझ डाल दिया कि अरबी लोग सोच का तालिब इलम जो तर्जमा करे या उर्दू से अरबी अरबी से उर्दू बनाए एक सादा सा तरीका होता है जैन फाइल और मकबूल का और एक मकबूल रुदत है मकबूल रहू है बी ए समीक है और इसी तरीके से कोई मरकुआत में से कौन है मजदूबात में से कौन है और फिर भुटाल देता चार मजदूर खिलाफतें ये तरीके को जो काफी पेचीदा बना देते हैं जुमले को इस तरह की चीज है और फिर वो पेटी की हमारे गुजरात के तलबा जानते हैं गुजरात की जबान में है कुछ कलिमा आप उसको बोलना चाहे एक दो मरतबा भी बोल सकते हैं इससे ज्यादा बोलने जाओ गुजराती में बोला जाता है सासो पापन पासो और पापो पापन का दो तीन मरतबा बोलकर फिर आप में गड़बड़ हो गया। इसी तरह है जैने जोयू नक्शा माने न जोयू कसा माने नक्शे देखेंगे आप और अद्दती जब तक नहीं देखेंगे नक्शों से मालूम नहीं नक्शा आपने देख लिया कि बुखारा यहाँ है तो इससे बुखारा का पता आपको नहीं चलेगा। खैर तो बतलाना ये है कि अरबियत हजरत मौलाना रफीकुल्लमा साहब ने ये कहा कि तालिब इल्म की सतह के मुताबिक उसको मिसालें बदलाई जाए इस जरूरत भी देखेंगे उसमें जो आपने पूरे वाकयात भी जिक्र किए तो मुख्तसर इसलिए कि अली अव्वल लोग के तालिब इल्म को मुख्तारा और मंसूरा अगर दी जाए तो उसकी मुख्तारा हल नहीं कर सकता अल अदब आलमी बैन आलमी वलम से उसको बतलाया जाए कि ये पुराने जमाने का अदब है आपके अब्बासी का है मुहम्मद रमी का है गुना का है गुना का है कि जितना का भी असार आते हैं अदबियात के अंदर जब वली अबुल वली मुतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत मक्का मुकर्रमा में बहुत आम हो गई तो मक्का वाले परेशान हो गए कि अब क्या किया जाए तो आपस में मशवरा हुआ कि उनसे सुलह की जाए इसको भेजा जाए ये उत्पाद तैयार हुआ कि सुनियत अबुल वली है मैं कहा मैं जाऊँगी वो जब गया और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बहुत कुछ बातें की आपने कोई जवाब नहीं दिया आपने इतना फरमाया कि तुम्हारी बात पूरी हुई तो कहा फिर आपने हामी सजदा शुरू कर दी और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आयत पर पहुंचे कि साइबतम निकला साइबत आदम वतम मक्का वाले अगर नहीं मानेंगे तो आदम समूद पर लेके बीती थी अल्लाह पाक फरमाते हैं तुम पर भी तो उसका ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर हाथ रखा अब आगे मत पड़िए मैं जानता था कि ये सत्य नहीं है मुझे उस पर गुफ्तगू नहीं करनी उसने जिस वक्त वो यहाँ से गया उसके बाद जब वापस आया तो अबू जहल ने दूर से देखा और ये कहा कि उम्मत चेहरे के साथ गया है वापस उस तरह नहीं आया है चेहरा बदल गया है। उसने आकर कहा कि मैं बड़े बड़े बादशाहों के दरबार में पहुंचता हूँ मैं अशार को जानता हूँ वहाँ उसने ये जिंदा कहा है अब इतने तकलीफ फरमाते हैं मैं जिन्नात के अशार भी जानता हूँ इसलिए अभी अलग की किताबों में जिन्नात के अशार भी हुए ये बात की तरह इशारा कर रहे हैं कि अरबी जबान किन किन मरहलों से गुजरी है और किन किन तरीकों से आपको अरबियत को हासिल करना है इसलिए सबसे बड़ी मेहनत हमारे नहव पर और तर्क पर लेकिन नहव के पहले साल इस फवाइद जानेंगे और अपनी किताबें जो भी आप पढ़ते होंगे वहाँ उसका इजरा आपको देखिए नकलिया में देवबंद का जो निसाब और निजाम तारीफ जो हमारा है उसमें फवाइद थोड़े ज्यादा होते हैं मिसालें कम होती हैं। इस वक्त दुनिया में जो किताबें फवाइद की लिखी गई है या जबान की लिखी गई है वहाँ फवाइद को हल्का करके पेश किया है। हम लोग खुद स्कूल में पढ़ते थे गुजराती पढ़ने वाले उर्दू वाले जानते हैं कि गुजराती का नहव व्याकरण इतना ज्यादा मुस्तकिल निजामी कतल में नहीं आता कोई किस्सा कोई एक बात पढ़ाया गया और उस सबक के बाद कुछ चीजें दो चार जिक्र की दो चार फवाइद जिक्र करें फिर दो चार अखबार के बाद फिर इनको कायदे जिक्र कर दिए तो फवाइद को हल्के से बोझ के साथ रखकर अपने जबान पढ़ाई
हजरत मौलाना बिंदौरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये प्रांत वालों ने अपने निजाम तालीम में इस तरीके से रखा कि तालीम में हम जबान के मुखरजात ज्यादा मारो, जबान की इजरा उसका ज्यादा हो, बनस्पत कवायद ही का इंतजाम हमारे यहाँ कवायद का बोझ थोड़ा ज्यादा हो जाए। खास करके नहवी में तो जबान की फारसी, फिर उस फारसी की पीछी की वो एक फारसी जबान नहीं है, हिदायत लतीफ नहीं है, वहाँ कवायद कितने कायदे का बोझ, जबान का बोझ, और फिर उसको समझ कर दूसरे तक पहुँचाना, तीन तीन बोझ होते हैं। इसलिए नहिया और तकलीर सर वगैरह उर्दू वाली किताबें रखी गई है, लेकिन अब आपको जो अदाजानी मिसालें या मुसलिस ने मिसालें दी है, इसके अलावा दूसरी किसानों की तरफ आपको जाना होगा। तमीम नहवा में आप देख रहे हैं, लेकिन वो बच्चे की सतह से ज्यादा वहाँ तमीनार बदलाई गई है, बाकी लोग या अभी अबर का बच्चा जिसके पास मुकरदा भी नहीं है, उसको कहा जाए कान की चार मिसालें लिखो, तो बेचारा अभी कानों को नहीं जानता है, तो वहाँ थोड़ी परेशानी आती है। इसलिए ये जो आपके सामने नजरें ताकी रहे हैं, हजरत मौलाना ने इनके काबिल है और मौलाना का उस पर मौलाना की तकरीर की है, वही नमा साहब की उन्होंने इस अंदाज से इसी कदर तकलीफ उन्ना तकलीफ उत्तर ये जो किताब है हैदराबाद पर कर दिए, वो मौलाना खुद सऊदी अरबिया से वहाँ उन्होंने पढ़ा है यूनिवर्सिटियों में, तो वही अंदाज लाए हैं। फवाइद भी है हिदायत उन्ना वो पढ़ने वाले का अलावा अगर अपनी हिदायत उन्ना हो के साथ इसको रखे, तहरीर जो नहवी या दुरुस्त नहविया है इसमें तो तालिब इल्म को कवायद से थोड़ा मानूस हो जाए, अभी इतना पक्का नहीं हो जाए। हिदायत उन्ना को जबान भी अरबी कर और अब उसके अंदर कवायद कायदे की शक्ल में आए, अब कायदे की शक्ल में जब आए हैं तो सिर्फ कायदा समझना है, मिसालें समझना। अब यहाँ उस पर थोड़ा बोल है कि यह अरबी में है, पहले उर्दू में थी अब अरबी में है, तो जबान का तर्जमा याद कर उसको समझना होगा उस जबान में, ये दोनों चीजों का उस पर बोझ रहे। लेकिन अभी यहाँ पर भी शर्मे जाने की बहस नहीं की जाए, काफिया वाली बहस यहाँ नहीं हो, और जब वो अरबी शोक में पहुंचेगा काफिया आपके यहाँ काफिया भी है, तो अरबी शोक में जब वो पहुंचेगा तो काफिया में मुख्तसर से दलाइल जिक्र किए जाए, सवाल जवाब और पूछ गिरा इसी चीजें नहीं बतलाई जाएगी। इसके लिए बेहतर ये होता है कि काफिया पढ़ाने वाले उस्ताद अगर शर्हे जामी की काफिया की इबारत के बाद वाली जो पहली बार जिसमें वो शर्हे जामी के मुतल्लिक काफिया की तशरीह करे, या तो कोई लफ्ज होता है उसकी और फिर दलील जो कायदा बताया उसकी दलील जिक्र करता है, आगे इसके बाद सवाल जवाब की पूरी तरतीब को न घेरा जाए, वो फलसफे नहवा है और ये दलाइल नहवा है। दलाइल नहवा अरबी शोक में पहुँच कर तो तालीम इल्म की सलाहियत इतनी होती है कि इसकी बुनियाद पर काफिया के अंदर किस काफिया पढ़ाई जाएगी उस सवाल पैदा हो, तालीम इल्म उससे जरूरी न होता है, मसाइल पढ़ाए जाते हैं दलाइल नहीं होते हैं, तो तालीब इसमें सवाल होता है कि ये मसला ऐसा ये ऐसा नहीं, ये सवाल इसलिए होते हैं कि अभी तो आपको सिर्फ ये समझना है, सवाल जहन में रखना है, हिदायत में आपको इन दोनों सवाल के जवाब मालूम होंगे, हिदायत अभी पेश कर इस तरह तरह जामी में जाकर काफिया के लड़ाई का इल्म होगा, ये क्यों है ये समझ में आएगा, ये नहवी तरजीह है। सल्फ में तो दो ही किताबें उमूमन हमारे यहाँ होती है, अरबी अव्वल में ये होती है कोई भी सल्फ की किताब और उसके बाद अरबी अव्वल में और अरबी दो की सेवा होती है, तहम उस मदारिस में उसूल अकबरी भी होती है, लेकिन अब वो कब हो गई फारसी जबान में, उसूल अकबरी की बजाय उर्दू में भी खासियत अफवाह आ गई है, ये भी तालीब इल्मों को जानना बहुत जरूरी है। पुराने करीब के तर्जमे में बड़ी गड़बड़ें होती है, अभी शरीफ समझने में गड़बड़ हुई, चंद साल पहले हमारे यहाँ दाऊद तबलीग में टी वी किया के एक बड़े आलिम आए, 10,000 अहाली जबानी उनको याद, बातचीत में उन्होंने मुझसे कहा कि हिंदुस्तान के उलमा की अरबी जबान पर मुझे सैलाब उन्होंने इजहार किया कि अति वो गरीब जब उलमा गुफ्तगु करते हैं तो इनके अरबी को और अति वो गरीब है। इसके साथ एक बात उन्होंने जो सही असल वो बता दी है, उन्होंने कहा कि आपके यहाँ सल्फ और नहव पर और जबान के ऊपर मेहनत नहीं होती है, इन्होंने मुझे एक मिसाल देकर समझाया कि इन्होंने
حضرت حاتم بن ابی بلتاع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصہ ہے قرآن کریم میں اللہ تبارک تعالیٰ نے سورۃ المنتہینہ میں پورا قصہ ذکر فرمایا آپ کا لا تتخذوا عدوی وعدوکم غزوہ فتح مکہ کے موقع پر اسی طرف سے جو خط روانہ ہوا تھا مشرکین کے نام حضرت عمر نے پھر اس کے بعد کہا کہ خان اللہ و رسول اللہ و رسول سے خیانت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شہید بدر یا عمر عاطف وہ شخص ہے جو بدر سے شریف ہوئے لفظ شریف ہے اس پیوری والے عالم کا کہنا ہے کہ آپ کے ہندوستانی عالم صاحب شہید کے لفظ سے سمجھے اردو کا سہارا ہوا یعنی وہ ہر کسی کا بھی بدلتا بدلے بدلے سے شریف ہو جبکہ اس کو شیلا کا لفظ علی شریف نہ آتا ہے تو شہید اور اس کو شیلا ان دونوں کا فرق وہ محسوس نہیں کر سکے بڑے عالم ہو کر یہ اس سے ہم لوگ اندھے دکان نہیں ہے زبانوں کے یہ فرق ہوتے ہیں قروق اللغات اس طریقے سے فقہ میں القروق کتاب عالی علامہ قرافی وغیرہ کی اس طریقے سے نحو میں بھی الاسباب والنظائر جیسے فقہ کے قواعد میں اور جزئیات میں ہے اس طرح نحو میں بھی الاسباب والنظائر کہ دو جملے آپس میں دو کلمے برابر محسوس ہوتے ہیں لیکن فرق ہوتا ہے یا فرق محسوس ہوتا ہے اور وہ دونوں ایک ہوتے ہیں ہے تو صرف اور نحو کو پختہ کرنا ہمارے طالب علموں کے لیے انتہائی ہے اس کے بعد مسئلہ آتا ہے بلاغت کا جو زبان میں اس کا تعلق ہمارے یہاں دونوں سے بلاغت پر ہاری جاتی ہے اور اسی طرح مختصر المعانی مطول مدرسوں میں اور اس جگہ پر سفینۃ البلغاء رکھی گئی ہے یہ کتابیں ہیں بلاغت لیکن ہمارے مولانا ریاض صاحب گدا والے انہوں نے بہت ساری کتابوں کی تشریح اور توضیح بہت اچھے انداز میں فرمائی ہے بلاغت پر بھی اسلامی ان کی بھی کتاب ہے اور تفسیر البلاغت مولانا عبید اللہ صدی صاحب کی بھی ہے اور جو اردو زبان میں ان کتابوں کی شروحات کی ہے حضرت مولانا رشید احمد ہمارے دوست مولانا جنہوں نے دروس البلاغت پر حنفیہ بھی لکھا اور جو دروس البلاغت شرح بھی مولانا نے لکھی بڑی محنت سے وہ مکی والا میں جو اسی وقت لکھ رہے تھے اور اس پر انہوں نے کافی کتابوں کا مطالعہ کرنے کے بعد اسے تیار کیا ہے دروس البلاغت کی شرح اور اسی طرح سفینہ بھی حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کے دادے میں داد الزکریا کے شیخ العزیز صاحب سے انہوں نے سفینہ البلاغت پر بھی ان کی کافی لائبریری میں ملے گی اور ان کے طالبوں نے اس کو بھی ترتیب دی ہے یہ کتابیں ہیں لیکن بلاغت چونکہ مدارس اسلامیہ میں ترجمہ بڑھایا جاتا ہے کہ تفسیر بڑھائی جاتی ہے تو یہ عامیانہ تفسیر ہمارے یہاں ہوتی ہے شان نزول پر لمبی تفسیریں ہوتی ہیں جو اصل کام کرنا ہے جو عرب علماء نے قرآن کریم پر محنت کی ہے اعراب القرآن صرفہ ونحوہ وبلاغہ یا بیان صرف اور نحو کے اعراب بھی بتلائے قرآن کریم کے آیات کے اس کچھ ترتیبیں بھی بتلائی ترتیب کی جاننا بہت ضروری ہے ہمارے طلبا سے کرنی ہے تعمیر میں ادھر سے چلے جا رہے ہیں ہمارے پاس جو عربی زبان ہے وہ جب تک اس کی ترتیب سے طالب علم مکمل واقف نہیں ہوگا صحیح ترجمہ بھی نہیں کر سکے گا مطلب بھی نہیں کر سکتا لیکن متعلق متعلق کہاں جڑے ہوئے خاص کر کے عصر حاضر کی جو عربی ہے اس میں تو ایک دو لفظ کے بعد متعلق آئے گا متعلق سے ملے گا مبتدا کا آدھا دن بھی لگا اس پر یہاں ہوگا خبر وہاں ہوگی اور بیچ میں متعلق آتا اب طالب علم اس کا صحیح ترجمہ نہیں کرتا اس لیے سرد ہو و نحو ہو و بیان ہو بلاغت وغیرہ میں بھی آپ کو یہ جو کتابیں ہیں ان کے اندر مثالیں اس کے علاوہ جو آپ کو میں نے دی بلاغت میں بھی بہت ساری کتابیں اردو نے بھی آ چکی ہے اس کی مثالیں بھی اس میں موجود ہیں اور کتاب اللہ سیاسی زبان کے سلسلے میں یہ جو میں نے آپ کو کہی سرد ہو و نحو ہو و بیان ہو بہت اچھے انداز میں اور بہت سادہ انداز عربوں کا ہے وہ بہت مشکل زبان نہیں چلے تحریر سمجھنے والا اس کے لیے ساتھی سمجھنے والا طالب علم اس کے لیے اس کو سمجھنا مشکل یہ فرق بنا ہوا اور بلاغت پر کتاب کتاب ہے اصول فقہ حدیث ہے اصول حدیث تفسیر ہے اصول تفسیر یہ تینوں علوم اور بیچ میں منطق ہے منطق میں تو ہمارے یہاں آسان منطق مرفاد اور سر تحریر کے سطح کبھی یا کہیں زیادہ ہو کہیں کم ہو اتنا کافی ہے اس لیے کہ منطق تو فطری زبان فطری چیز ہے طالب علم سمجھے یا نہ سمجھے ہر ایک اپنی اپنی زبان میں منطق کو استعمال کرتا ہے اس
के राहत से वाकिफ ने एक उस्ताद ने अपने शागिर्द को पढ़ाया, शायद अर्जी पढ़ाई, उस्ताद के बाजार में जाओ और देखो लोग उसको इस्तेमाल करते ही आए। तालीम यही में संकट में रहा कि कहीं मान लिया तो गुरु, मान लिया तो जबान, कहीं बोला नहीं जा रहा, कहीं जरूर दिया उन्हीं दिया और दारी माँ और न मालूम क्या क्या चक्कर चलाए हैं। शक्ल अकबर वगैरह की ये जो चिट्ठी लिखी है, ये तमाम चीज़ें इसमें विस्तार के बाद आकर कहा कि वहाँ तो कोई मंदिर नहीं समझ रहा है, ना कोई बोल रहा है। फिर पढ़ाई हुई, फिर कहा कि आप बाजार में जाओ, समझाई थोड़ी। अब वो गया तो कहा कुछ कुछ बोल रहे हैं, अरदर ने फरमा कुछ कुछ आ रही है। फिर उसके बाद और समझाया, कई मरतबा समझाने के बाद तालिबे इल्म ने कहा कि बगैर मस्जिद के कोई मार्केट में बात ही नहीं करता। ये बात है कि जब हम नहीं समझ रहे हैं तो ये समझ रहे हैं कि सब कुछ छोटा बच्चा भी मामूली का, आप छोटी सी बात करेंगे और हम कहेगा ये इधर से इधर, ये प्रयास कर रहा है और प्रयास में उसको प्रयास मार बारी नजर आ रहा है, प्रयास से बाकी नजर आ रहा है, इसलिए वो फर्क करते हुए कह रहा है कि ऐसा क्यों, खाने में इसको कम दिया दूसरे को ज्यादा दिया और हम इसका। तो ये तमाम चीज़ों में मंत्री तो चलती है, अलबत्ता फलसफा एक फिक्र होता है और हर जमाने का फलसफा जबानी की सोच अलग अलग होती है। इसके हिसाब से इस्लाम पर जो हमले होते हैं वो ज्यादातर फलसफियाना सोच के एतबार से ही होते हैं। अब मुसलमीन ने फलसफे को छोड़कर अदबियात में फलसफे को ले आए, मित्र ने जो इतना बड़ा मुसलमानों के दरमियान इख्वान मुस्लिमीन की मेहनत शुरू हुई, उससे पहले बड़े बड़े अदीब थे लेकिन मुस्लिमीन की एक बहुत बड़ी जमात में अभी भी आलम इस्लाम के मुख्तलिफ इलाकों में पड़ोसी मुल्क में बड़े इस तरह के फलसफियाना लोग हैं, अपनी अपनी सोच दानिशवर हिंदुस्तान में भी कम नहीं है कि अपनी सोच के एतबार से अपने फलसफे को नाबिक करके दीन और शरीयत के अंदर की तब्दीलियाँ करना चाहते हैं। फिलहाल तो दूर की चीज है, उससे पहले वाला ये जो मरहला है तस्कीक वाला शकूक और सुधार वाला, ये फलसफा हमें जो पढ़ाया जा रहा है, शायद आपके यहाँ तो फलसफे की किताब नहीं होती लेकिन कुछ मदारिस में फलसफे की किताब हजरत करी भी है, या हिदायत हिकमत या हजरत मौलाना मुफ्ती करीम साहब की मई और हिकमत या उर्दू में उसकी जो तशरीह की गई है, इस्तेलाहात से वाकिफ होना जरूरी, चाहे हम फन न पढ़े लेकिन कोई बोल रहा है दूसरे राय से किताब दूसरे राय से जज्जा पर बहस कर रहे थे। अंग्रेज ने यूरोप ने 1890 में दूसरे राय से जज्जा वाला नजरिया छोड़ दिया और तदस्सी वाला नजरिया कबूल कर दिया। अगर मौलाना साकिब कानून के रजिदारे ने बिजली की सलाह लिखी है और वहां सकना कुल्लम मजहब, इस आय के जरिए एक फलसफा है पूरी दुनिया का वजूद नऊद निकला, इसका खालिक और मालिक अल्लाह पाक नहीं है, दुनिया खुद ब खुद वजूद में आ गई। गुजरात में उस्ताद की बात कहते हैं और उर्दू के अंदर इसके पास का नजरिया है, एक खुदा का मादा खुद ब खुद वजूद में आया और अब उसके बाद इसकी तजर्बी नहीं होती है, वो आगे ही है, ये फलसफा था। लेकिन अब उसकी जितने लाए का दर्जा के 16 अज्जा इस वक्त फलसफा मान चुका है, साइंस के जदीद में वो जुज इसके बाद कोई जुज ना हो ये पढ़ाया जा रहा है फलसफे। और इसके पीछे नजरिया क्या है, तालिब इल्म को यही बिचारे को किताब हम लोग पढ़ रहे थे यही महसूस में हो रहा था कि आप ये जुजे लाए का दर्जा से सूरज बिस्मिया और हयूला से बहस क्यों थी, लेकिन इसके पीछे फलसफा फलसफे की सोच नजरिया जो होता है वो खत्म नहीं होता है, उसका अंदाज अलग होता है, जमाने के बदलने से सोच बदलती है लेकिन असल चीज अपनी जगह पर बाकी रहती है। तो इस वक्त इस फलसफे से भी बहुत सारे सवाल और एतराज किए जाते हैं लेकिन अब फलसफे का अंदाज बदल चुका है, तो हमारे तलबा अजीज को उन किताबों को भी पढ़ना होगा जिसमें हमारे मुसलमीन ने हमारे उलमाए किराम हजरत खानवी रहमतुल्लाह अलैह के असर पर जवाब पढ़िया, उसके अंदर आपने इसी तरह की इतवाहतुलमुफीला पर आपकी किताब है और उसके अंदर आपने कुछ उसूल और जाबते बदला है, वो उसूल और जाबते इससे मुतल्लम है। इसको समझने के बाद तालिब इल्म को बहुत सारे सवालात और एतराज के जवाब दे देगा। तो हजरत नानूदी रहमतुल्लाह ने अपने जमाने में बहुत सपना हम आए के जरिए उसको रख दिया, असरे हाजिर में गए और आप पीतल का पानी पी गए तो पानी के अंदर अल्लाह पाक ने नमकीन अज्जा रखे हैं, मीठे अज्जा रखे हैं, इसमें क्या होता है
मेम्ब्रेन के जरिए पानी के बैक्टीरिया को तोड़ा जाता है, एक एक जीव को अलग किया जाता है, हर चीज अलग, यही के नमकीन नमक का पूरा उसमें से बड़ा नमक निकल जाए ऐसा नहीं होता है, बारीक लतीफ अज्जा उसके निकलते हैं, ये दोनों अज्जा को अलग अलग करता है, यही सजेशन हो रही है। एटम एटम बम जो 1950 में अमरीका ने जापान पर डाला, इसकी खासियत क्या होती है कि ये बारीक बारीक अज्जा में से हर जुज टूटता है और इससे बहुत बड़े इलाके में नुकसान है। अब वो तो गया, अब तो इसके बाद जो है बहुत सारे नए बम आ गए और इसकी दुनिया पर और इसके तरक्की हो गई इंसानों की हलाकत। ये दूसरे राय से जुजरा 1890 में यूरोप सोच चुका है, लेकिन हमारे मजाज के इस्लामिया में उन फलसफियों के नजरियात को जब पढ़ाया जाता है तो वो ही दलीलें की जाती है जो हुए। अब अगर ये लेखी के जरिए उसका रद्द हो रहा है और दूसरी किताबों के जरिए आपको लेकिन कम से कम उनकी इतना ये समझना है कि तफसीर राजी जब पढ़ेंगे वहाँ ये इतना आएगी, रूहुल मानी में इतना आएगी, हजरत खानवी के बयान में कुरान की ये इतलाहत आएगी, इससे कम से कम इतलाहत आप जानेंगे। जहाँ तक ताल्लुक है उसूल दिफा साथी पढ़ाई जाती है, हजरत मौलाना मुफ्ती तकी साहब और दूसरे हजरात ने इसकी तफरियात पर कुछ तखसदार मजबूदार कहा, अपनी तरफ से कुछ चीजें जिक्र भी फरमाई है, जिससे किसी लफ्ज की ही जिस जमाने में ये किताब लिखी गई उस जमाने के एतबार से ये किताब तलब अजीज को पढ़ाने करीब के मसाइल किस तरीके से इस्तेखराज होता है उसको समझाने के लिए दलालात की जो बहस की गई, अल्फाज की बहस भी की गई और फिर अल्फाज की तरकीब के अंदर किसके अंदर ज्यादा जहूर होता है, किसमें शिफा होता है, इबारत उन्नत दलालत उन्नत इब्तिदा उन्नत, ये चीजें उसूल के तलबा हमारे पढ़ते हैं। असल हाजिर में इन दलालात को मिसालों के जरिए समझना होता है। अरब उलमा ने जो किताबें लिखी है उसके अंदर इन्होंने मिसालें दी है, देखिए किताब हमने उसका बहुत सारा हिस्सा लिया, अल इश्तिहाद इंद इमामी बुखार, अल मनहज इश्तिहाद इंद इमामी बुखार, इमाम बुखारी का इश्तिहाद का मनहज क्या, वहाँ मुसन्निफ ने मिसालें शेख सईद हव्वा ने सारी मिसालें कुरान और हदीस के और बुखारी शरीफ की इबारतों से भी यहाँ इमाम बुखारी ने इस्तेदार किया है, इशारत नस्र यहाँ इब्तदा नस्र इस्तेदार किया, यहाँ जाहिर के मुकाबले में आपने नस को तरजीह, ये सारी चीजें हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद रफी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हजरत मौलाना के बड़े भाई, कि सबसे ज्यादा हमारे दरसे इलामी में जिस पल पर जुल्म हुआ है वो उसूल देखा, हमने उसको नजरियाती तौर पर ही पढ़ाया और पढ़ाया है, जबकि ये तो रोजमर्रा के इस्तेमाल की मसाइल तरिया का वही मस्जिद जिस तरह है उसूल दिफा। दुनिया में साइंस का जो इंकलाब आया इसकी वजह जिक्र करते हुए यूरोप के मुसलमान ये लिख रहे हैं कि इससे पहले जो तरीका था इसके खराज का चीजों से नतज निकालने का वो शक्ल अव्वल शक्ल थानी साइंस वगैरह जो आप पढ़ चुके हैं मंजी वाली और उसके अंदर की शक्ल अव्वल ही सबसे ज्यादा मुमकिन होगी, आप पढ़ चुके हैं दूसरी शक्लें तो बहुत कम मुमकिन होगी। जब मुसलमान आए और उन्होंने इसके कराई तरीके से इस फल को उजूर बख्श, हजरत डॉक्टर अहमद मोहम्मद गाजी जिन्होंने मुहाजरात किए एक जगह पर उजूर किताब पर बहस करते हुए लिखते हैं कि उलमाए दीनी ने जैसे इन लोगों ने फलसफा और मंथी को उजूर बख्श कर अक्ल को जिला बख्शने के लिए अरस्तु अफलातून ने जो कुछ किया हमारे उलमाए मुज्तहिदीन ने उसूल फिकह के माहिरीन ने दुनिया में उसूल कानून क्या होता है और उसके इस्तेखराज की क्या तरीके हैं इस्तेखराजी तरीके को वजूद बख्शा, यही साइंस में इस्तेमाल किया गया और साइंस ने नजरिया से बदल कर प्रैक्टिकल तौर पर दुनिया को ये फायदे दिए कि जितनी चीजों से हम फायदा उठा रहे हैं और असर हाजिर में भी इसकी वजह ये थी कि पहला पुराना जो फलसफा था उसमें नजरियात ज्यादा और उलमाए मुज्तहिदीन ने नजरियात के बजाय उसको प्रैक्टिकल शक्ल में इस्तेमाल में पेश किया, आप पढ़ चुके हैं गुदामी के अंदर वामा दबू हुमानाज और फिर फताल कल फताल वजा और दूसरी जितनी भी शक्लें आती है तर्द और अक्त वाली अवसा में जामिया है या नहीं, फिर इस्तेहसान इस्ला सत्य जराय ये सारे अबहार तकलीफ तलफी ये असर हाजिर के वो मसाइल है
जिनको मुतकद्दिमीन उलमा ने पेश किया असर हाजिर में जदीद मसाइल के लिए इनको बुनियाद बनाया जाता है, तो आप उसूल फिकह की किताब से पढ़ेंगे, उस किताब उर्दू में बहुत सारा मवाद आ चुका है इन किताबों का, और बेहतरीन अंदाज में एक तो अहले इल्म का अपना अंदाज होता है मदारिस इस्लामिया के अंदाज, इसी चीज को हमारे अपने जो मंतिक और फलसफा हमने पढ़ी है उसके तर्ज पर, और एक असले हाजिर के परे इनके लोग इनके यहाँ अपनी एतबार से कुछ इस्तेदालात की और किताबों की तस्वीर के कुछ उसूल और जबते वो बहुत मेहनत करते हैं। हजरत मौलाना अल्लामा बलिया भी रहमतुल्लाह अलैह के मुताबिक आता है कि सबक पढ़ाने से पहले अपने जहन से सबक को मुस्तहज़र कर, मुझे अपने तलबा को इस तरतीब से आज का सबक पढ़ाना। हजरत मौलाना मुफ्ती रफी साहब ने अपने उस्ताद हजरत मौलाना शेख कौफी रहमतुल्लाह अलैह मुफ्ती वली हसन साहब जिन्होंने हिदाया पढ़ाई भी है, ये फरमाते थे कि इस अंदाज से पढ़ा दे, इससे पहले लेकिन आप मुताला करते, जितना मुताला करते थे इतना तरतीब देते थे सबक, ये उस्ताद बनने के बाद आपके लिए जरूरी होगा। मैं अपने तलबा के सामने हाजिर मुताला किस तरह पेश करूँ, कौन सी चीज पहले कौन सी चीज बाद में, दलील पेश करता हूँ तो किस दलील को पहले किसको बाद में, नतज में किस तरीके से अफ बकर के असल मसले को तलबा के सामने साबित करूँ, ये मुफ्ती वली हसन साहब के मुताबिक मौलाना फरमाते हैं इस तरह उन्होंने हमको हिदायत पढ़ाई कि ऐसा महसूस होता था कि इससे आसान तो किताब है ही, हालांकि आप जानते हैं उबरा उबरा और तरतीब देकर ही किताब ने हिदायत दलील पेश कर असरे हाजिर के तनवीदी भी उसी तर्क को अपनाते जो तालिबे इल्म के जहन में जो सवाल खटकता है ये नफ्सियात के मुताला करके किताब को और असबाब को मुरतब करते, ये असर हाजिर की जरूरत है। अहलेम अपनी किताबों में इसका लिहाज करें, गुजरात के महदीन के मुताबिक असना या आलिया पर हमने किताब कर दी, उससे पहले मेरे जहन में कुछ सवाल आते हैं, लेकिन हमारी मुतकद्दिमीन की तारीख गुजरात की किताबों में वो चीज नहीं मिलती थी, मुंतकिल एक मुरतब तरतीब से वो नहीं, इत्तेफाक से बांग्लादेश के एक आलिम से प्रोफेसर है और उन्होंने मुलतवी तस्वीर से पहले इस चीज की किताब लिखी, उसका फिर उर्दू तर्जमा हुआ, गुजरात और चीन के अंदर उलमाए मुहद्दिसीन की खिदमत किया इब्न हजीज बदले तवीर, और उसके अंदर इन्होंने इस तरीके से इब्न हजर अस्कलानी को शुरू फरमाया और वही गुजरात की सनद के अंदर हमको काम आया, इब्न हजर के गुना गुना तालीफों ने गुना जगह दर्ज किया गुजरात में इनके ये पढ़ने वाले हुए, फिर शेख गजरिया अंसारी से पढ़ने वाले हों इस तरह में इन्होंने पढ़ा, और इन लोगों ने मक्का मुकर्रमा में इतने अजर भक्ति से पढ़ा, और इसी तरह अल्लामा सखावी से इन्होंने पढ़ा, यही तरतीब हर किताब के सिलसिले में इन लोगों की होती है, ताकि पूरी चीज तालिबे इल्म के जहन से वो तमाम सवाल जो आते हैं एक मुदर्रिस जब किताब लिखेगा तो उसको मालूम होता है कि यहाँ सवाल मुकद्दरात हैं, तालिबे इल्म को उसके जवाब देने की कोशिश करके उस्ताद समझाए। नूरुल अनवार की किताब है आप देख रहे हैं कमरुल अकमार में, और इसी तरह उसकी जो शुरुआत इसी तरह उसूल दरस की उसूल बजरी की तरह चार के लोग अब्दुल अजीज बुखारी की कसफुल असरार है, इस अंदाज से वो इसको समझाते, ये जमानी एतबार से किसी भी एक पन को आप एक किताब में पढ़ेंगे आपको मुख्तसर वो चीज मिलेगी, वही चीज दूसरी जगह आपको तस्वीर से मिलेगी। तो उसूल किताब है किताब सुन्नत और इज्मा खास करके किताब उल्लाह की बहस सबसे अहम है, इसलिए कि मसाइल का इस्तेकरार उसी की रोशनी में होता है, सुन्नत में तो सिर्फ हुजूर से लेकर हम तक हदीस शरीफ की सनद के एतबार से रावी के एतबार से गुफ्तगू होगी, वरना हदीस का इशारतुन्नस और कुरान का इशारतुन्नस दोनों पर हुक्म कानून के एतबार से एक ही लगे, दलालत के एतबार से फर्क होगा पकीम दलालत पकीम जमीन दलालत होने के एतबार से, लेकिन किताब उल्लाह तो पकीम सबूत है, हदीस शरीफ में वो चीज रावी के एतबार से तक में डालेगी तो वहाँ उसके हिसाब से भी मसाइल का इस्तेमाल हो जाए। उसूल हदीस हमारे यहाँ गुफा पढ़ाई जाती है, लेकिन ये एक किताब अमूमी तौर पर जो इसकाज के नीचे दबकर किताब ये ऐसी हो जाती है कि अच्छी तरीके से वो कवायद पढ़ाए नहीं जाते, और फिर मतन और शरह मतन कहाँ पूरा हुआ शरह कहाँ शुरू हुई, लकीरें रेबल की मकतबा वालों ने इस तरह कर दी है कि कभी मतन शरह में चला गया कभी शरह मतन में,
ये सदे ममदूद और मकसूद के जो फर्क होते हैं ये चीज नहीं रही, इससे भी परेशानी आ गई। एक किताब है हदीस, ये खान की है, इन्होंने टेबल से सब चुकी है, इन्होंने हर हदीस की तारीफ, फिर उसके बाद मिसाल। हमारी पुरानी किताबों में तो स्टेशन आता ही नहीं है किताब खत्म होने तक, बीच में कोई स्टॉप नहीं, ये छोटे छोटे पकड़े होते हैं, दुबले होते हैं, और फिर उसके बाद नया उन्वान कायम कर, और इस तरीके से तालिबे इल्मों को पता चले कि हसन बसरी ही इसको कहते हैं, इसका हुक्म क्या है, इसकी मिसाल क्या है। इस तरह कई हदीस की जितनी किस्में हैं उनमें भी इस तरीके से इन्होंने उसको तकसीम की, ये तमाम चीज़ें वो है। हदीस का रवा वक्त हो चुका है इसलिए मैं अपनी बात को मुख्तसर कर रहा हूँ। ये अल्लाह तबारक तआला ने आपको यहाँ इदारे में पहुँचाया, और अल्लाह तबारक तआला ने हजरात असातिज़े इकराम और हजरात मुतअल्लिमीन के बेहतरीन इंतजाम के साथ आपको यहाँ रखा गया है। अब आपको अपने असातिज़े इकराम के किस तरीके से अमल करना है, आपको मैंने कहा कि तालिब इल्म आप अभी उस्ताद हो और असातिज़ा तालिब इल्म, तो आपको समझ में नहीं आएगा, पढ़ाने वालों को पूछिए, तालिब इल्म तो बगैर किसी पहले ताबुका मुताले किताब लेकर बैठ जाए, उस्ताद को पूरी मेहनत करनी पड़ती है, उसके बाद वो पढ़ा दी। हजरत खान जी ने और दूसरे बुजुर्गों ने फरमाया कि रात को अपने सबक का आगे मुताला करें, उस्ताद का सबक ध्यान से सुनेंगे, फजर की उस्ताद की तब होगी जबकि रात की शरह में मुताला करके समझ में नहीं आया, हंसी में समझ में नहीं आया और उस्ताद ने सुस्ती में उसको हल कर दिया, तो उस्ताद का एहतराम और अदब भी मजबूत रहेगा और कदर होगी, और तीसरी उसके बाद आप तकरार कराएंगे, जब मुकर्रर ये चीज होगी तो फिर उसके बाद ये मुकर्रर, बहुत से लोगों ने कहा कि मदारिस में तकरीबुल मुअल्लिमीन नहीं है, मिसाल है और कुछ उसकी कमी भी है, लेकिन एक साहब ने मुझे कहा तो मैंने इसका जवाब दिया कि हमारे यहाँ तो तकरीबुल मुअल्लिमीन बाकी अव्वल और अली अव्वल से शुरू हो जाती है, तालिब इल्म तकरार वहीं से कराता है और तकरार कराने वाला कभी पक्का होता है, किसी बयान करने में भी इसको कोई इशार और परेशानी नहीं है, इसलिए तकरीर और बयान के लिए भी आप तकरार कराइए ताकि आपकी इल्म में कुछ सही हो, आप जब भी कोई बात कहेंगे तो सही के साथ कहेंगे। तीन तीन मरतबा वो गुजर चुकी है और चश्माई और सालाना पर और गुजरेगी, और फिर मुजविन बनने के बाद और उसमें सही आएगी, तो अल्लाह तबारक तआला से दुआ है और सुभान अल्लाह हम सबको ये जो कोशिशें चल रही है अल्लाह पाक हमें उसमें और मजीद तरक्यात से नवाजे, हमें अपने असातिज़ाए इकराम के पास पहुँच कर तालिब इल्माना तौर पर वहाँ हम जाएँ, क़ुलूबुना गुल्फ़ यहूदियों की इलम उनके पास आता था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, इन्होंने कहा हमें ज़रूरत है, हमें तो ज़रूरत है, इसलिए हम अपने आप को मुस्तग़नी न समझें, न किताबों से न असातिज़ा के लिए इंतज़ामिया से, मदरसे में दाखिल हो तकलील न हो, दाखिल होने के बाद तालिब इल्म बनकर मेहनतें करेंगे, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا, अल्लाह पाक जरूर कामयाब फरमाएंगे। अल्लाह तबारक तआला मुझे और आपको हम सबको मजीद इस पर मेहनत करने की तौफीक नसीब फरमाएं, बात नासी से अधूरी है, अभी और लोगों को मुल्क के सिलसिले की बातें करने की वक्त हो चुका है, लेकिन इंशाअल्लाह इस तरीके से आप पढ़ते जाएंगे, मुताला करते जाएंगे, इस उलूम में मेहनत करेंगे तो इंशाअल्लाह खुद बखुद राहें खुलेंगी। हजरत आदमी ने तर्जमा किया है हम उनकी उंगली पकड़ लेंगे, लजन दियल नम, और जब वहाँ से उंगली पकड़ ली जाए तो फिर उलूम मुकम्मल अल्लाह पाक आपको वो महारत अता फरमाएंगे, वो उसकी दिलचस्पी अता फरमाएंगे, उसमें वो मज़ा आएगा जो और उसकी चीज़ों में मज़ा आपको नहीं आएगा। बहुत से तलबा है जिनका वक्त नहीं गुजरता, बहुत से उलमा भी बोलते हैं वक्त नहीं गुजरता, और बहुत से उलमा वो है जो मुताले में मशगूल होते हैं वो कहने के हमें वक्त नहीं, वक्त की तंग दामनी उसूल इल्म और उलूम की जितनी चीज़ें पढ़ने से माने हो जाती है, ये अल्लाह पाक की तरफ से रौफ अता होता है, अल्लाह पाक हमें ये रो और ये रौफ अता फरमाए। आमीन वा मुदावाना लिखा। اللهم
गुनाहों को माफ करना। फिर अपने करीम हजरत उस्ताद की नकल में हम लोग यहाँ जमा मौला ये दाई की शक्ल है उसको हकीकत में कर दिए। कब्बे करीम ये तालिबान उलूम नबूवत मुख्तलिफ इलाकों से मुख्तलिफ लोगों से उसूल इल्म की मुख्तलिफ दर्जात के अंदर यहाँ हाजिर हुए हैं। कब्बे करीम आपके हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनका तस्तलु हिम करीम। कब्बे करीम हम सबको इनका अदब और एहतराम और इनके तस्तलु की रूह से और इन एतबार से उनकी पिछलगी पूरी करने के एतबार से मुकम्मल करना। फिर अपने करीम ये आकाए बदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उलूम को हासिल करने की बड़ी निस्बत लेकर आए इसलिए मेहमाना ने रसूल कहा है। बुजुर्गों ने इसका लिखा है एक शख्स ने पैर मारा के फरिश्ते मेरे पर पैर के नीचे पर बिठाते हैं। हजरत मौलाना इब्राहिम साहब पालन की और दूसरे बुजुर्गों ने लिखा है उसने हदीस शरीफ की तौहीन की तो पैर असल हो गया। रब करीम आपकी तरफ से तो हमारे लिए तालिबान उलूम नबूवत का ये इकराम होता है। समंदर की मछलियाँ फरिश्ते सारे इनके लिए दुआ फरमाते हैं। मौला करीम हम सबको भी इसका अहल बना दीजिए और हमको हकीकी माने में तालिब इल्म बना दीजिए। हमें नीमत की तलब में बेचैनी हो बेकरारी हो तब तक नींद ना आए तब तक परेशानी रहे तब तक ये मसला हल न हो। रब करीम दाली इल्म के साथ काफी हो रूप जल्दी नवाज दे। आपका बंदा इल्म दे दिया जब समझ में नहीं आता था जंगल में चले जाते थे आपसे दुआएं फरमाते थे और मौला करीम आप उनके मिसाइल को हल कर। मौला हमें किताब के साथ अहलुल्ला और अहले मोबाइल की बात से भी नवाज दी। मौला ये लिए तफक्कु की दीन है तफक्कु आपके दीन का है दुनिया का नहीं है। मौला ये तफक्कु हमें नसीब फरमा दीजिए। ऐ रब्बे करीम ये उलूम नबूवत दुनिया में हम इसलिए हासिल कर रहे हैं आपके बंदों तक आपकी हिम्मत को पहुँचाए आपकी किताब का लोगों को इस्तेहजार करवाए आपके उलूम से लोगों को दुनिया में अजर इंसाफ और दुनिया का फसाद दूर करने की शक्लें पैदा हो। ऐ रब्बे करीम आपका दीन दीन वतन है तेरे करीम आपने उसको मौतबी बनाया। मौला करीम हमें इसके अकदार वाले तमाम की बात का इस्तेहजार नसीब फरमा कर उलूम में और उसके हुजूर में भी हमें अकदार की तौफीक नसीब कर। मौला करीम इन तलब अजीज को इल्म नाफे अता फरमा जो दुआएं फरमाई गई किताब सुन्नत में रब करीम इन तमाम दुआओं से ऐ रब करीम इनको इन दुआओं में उनको भी और हमको भी सबको शामिल करना हमें भी तालीम इनको बनकर आपके उलूम आपके अजीज मेहमानों तक पहुँचाने की तौफीक नसीब कर। अल्लाहु मीना नसरु कभी भाई ईमान का अलगर منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر من تعالك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم انت المستعان عليك البلاغ لا حول ولا قوه سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب और कौन-कौन सा नाम है आगे आएंगे और